यहाँ दर्द है? किस पोजीशन में पेन आ रहा है आपको? इसी पोजीशन में ये बस पोजीशन, हाँ बस ये इसमें आ रहा है पेन? हाँ। हाँ। सर भी भारी है इनका। और वजन भारी है इतना। ओपन ओके बस। स्ट्रेट सामने देखो। बस झुक के देखो। मोशन भी थी ना, हाँ बेटर हुआ है। बेहतर हुआ है ना।